हेलो दोस्तों, मैं हूं सौदीप और आप देख रहे हो क्वालिटी टेक वीडियोस ऑन टेकी फोक। दोस्तों, आज मेरे पास है कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला द टॉप सेलिंग बजट गेमिंग कीबोर्ड, जो कि है CVGK02 कोरोना। तो फिर आइए दोस्तों, जानते हैं प्रोडक्ट के बारे में डिटेल्स में। दोस्तों, कुछ इस तरह की पैकेजिंग के साथ आते हैं। पता नहीं क्यों पैकेज थोड़ा टूटा फूटा सा लगता है। जो भी हो, अंदर प्रोडक्ट सही सलामत होगा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। अभी बॉक्स के ऊपर की साइड मॉडल नेम और कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में दी गई है। साइड में से मॉडल नेम के सिवाय और कुछ नहीं देखने को मिलते हैं, और पीछे देखें तो कुछ स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं। अभी दोस्तों करते हैं इसका उद्घाटन। दोस्तों, अभी बॉक्स के अंदर से पहले मिलते हैं कीबोर्ड, जो कि काफ़ी भारी है। अभी देखते हैं और क्या कुछ मिलते हैं। हाँ दोस्तों, एक यूज़र मैनुअल मिल जाती है। बस खत्म, बाय बाय टाटा। वाओ, पूरा प्लास्टिक बिल्ड है, और हाँ, प्लास्टिक की क्वालिटी बेहतरीन है। दोस्तों, प्लास्टिक बिल्ड होने के बावजूद भी कीबोर्ड थोड़ा OAT है, अराउंड 808 ग्राम। इसके साथ इसमें वेब फॉर्म में कीज प्लेस की गई है, आपका टाइपिंग और गेमिंग एक्सपीरियंस एनहांसिंग के बारे में ध्यान देते हुए, जो कि एक प्रीमियम क्वालिटी एक्सपीरियंस दिलाती है। और हाँ, कीबोर्ड में 1.6 मीटर की थिक ब्रेडेड केबल मिलते हैं और क्वालिटी अच्छी है, मगर केबल की एंड में USB प्लग नॉर्मल सा ही है, कोई गोल्ड प्लेटेड नहीं मिलती। तो आफ्टर लॉन्ग टाइम ऑफ यूजेस रस्ट आ सकता है। अभी दोस्तों, कीबोर्ड की कैप्स डबल इंजेक्शन मोल्डेड ABS प्लास्टिक की बनी हुई है, जो कि स्क्रैच प्रूफ है। ऐसे तो हम नहीं मानेंगे, इसका सच्चाई निकालना पड़ेगा। ये हुई ना बात। ये लो भाई, हकीकत आपके सामने। वैसे दोस्तों, नॉर्मली देखा जाए तो हाँ, टोटली स्क्रैच प्रूफ है। नॉर्मल टच से स्क्रैच नहीं मिलती। और भी इसमें टाइपिंग और गेमिंग को मद्देनज़र रखते हुए इस कीबोर्ड की कीज का फॉर्मेशन सस्पेंडेड रखा गया है, जिससे कि यूज़र को एक टैक्टाइल एक्सपीरियंस मिल जाती है हेवी टास्किंग के दौरान। मगर दोस्तों, इसमें मेम्ब्रेन कीज मिलती है, तो यहाँ पर वो मैकेनिकल वाला साउंड और एक्सपीरियंस की कमी महसूस होती है। हालांकि इसका कीज आती है 10 मिलियन की स्ट्रोक लाइफ स्पैन के साथ। इसके साथ 1000 हर्ट्ज की पोलिंग रेट मिल जाती है, मतलब कि आपकी प्रेस होने के साथ साथ CPU में तुरंत ही एक्शन हो जाती है। दोस्तों, अभी कीबोर्ड्स की फंक्शनैलिटी देखें तो मल्टीमीडिया कंट्रोल, वॉल्यूम अप एंड डाउन, म्यूट, स्टॉप, प्ले, पॉज, प्रीवियस, नेक्स्ट, इंटरनेट हॉटकीज जैसे कि ईमेल, होम कीज लॉक, डेडिकेटेड कैलकुलेटर, विंडोज़ लॉक वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाती है। और हाँ दोस्तों, इसमें INR की नहीं मिलती, मगर 19 एंटी होस्टिंग कीज मिलती है, जिससे कि आपका वर्क स्पीड एनहांस होती है। अभी दोस्तों, ये जो कीबोर्ड मतलब कि CVGK02 जिसके लिए इतना पॉपुलर है, वो है इसका RGB लाइटिंग इफेक्ट। भाई साहब, भर भर के लाइट्स और उसके साथ बहुत सारे इफेक्ट्स मिलती है। और हाँ दोस्तों, इसमें 7 कलर्स RGB बैकलाइट, 4 लेवल ऑफ ब्राइटनेस एंड 9 RGB इफेक्ट मिल जाती है, जिन्हें फंक्शन की के साथ 1 से 9 नंबर तक कॉम्बिनेशन में प्रोवाइड की गई है। तो आइए दोस्तों, देखते हैं इस 9 डिस्को डांसिंग लाइट की जलवा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
Hello friends, subscribe to Techie Folk. दोस्तों अभी फंक्शन प्लस पेज डाउन बटन से ब्राइटनेस कम और फंक्शन प्लस पेज अप बटन से ब्राइटनेस ज़्यादा होती है और फंक्शन प्लस प्लस साइन से लाइटिंग इफेक्ट फास्ट होती है और फंक्शन प्लस माइनस साइन से लाइटिंग इफेक्ट स्लोली मूव करता है और भी फंक्शन प्लस राइट एरो बटन से RGB इफेक्ट राइट साइड पे और फंक्शन प्लस लेफ्ट एरो बटन से RGB इफेक्ट लेफ्ट साइड में मूव करती है। दोस्तों अभी कीबोर्ड की बेस देखें तो प्योर प्लास्टिक की बनी हुई है और पूरा रेड कलर के साथ देखने को मिलती है जो कि आई कैची ट्रेंडिंग लुक दिलाती है और इसका चारों कॉर्नर में नॉन स्किड रबर पैडिंग मिलती है और बेटर ग्रिप। उसके साथ 2 सिंगल टिल्ट स्टैंड मिलती है जो कि ज़्यादा तो नहीं मगर थोड़ा सा कीबोर्ड को अपराइट कर देते हैं। दोस्तों हालांकि इस कीबोर्ड में मेम्ब्रेन कीज मिलती है फिर भी साउंड इफेक्ट तो सुनना पड़ेगा क्योंकि असली मज़ा तो इसमें ही आते हैं। बात तो सही है। दोस्तों मेम्ब्रेन कीबोर्ड होने के बावजूद भी टैक्टाइल फील और थोड़ा सा साउंड इफेक्ट मिलती है जो कि नॉर्मल मेम्ब्रेन कीबोर्ड में नहीं मिलती और आप इसका कीज को आराम से निकाल सकते हो आपका ज़रूरत के हिसाब से। निकालने के लिए जस्ट होल्ड एंड पुल अप और अटैच भी आराम से हो जाती है इंडिविजुअल कीबोर्ड्स होने के लिए और कीज को अटैच करने के लिए बोर्ड में बैठने के बाद थोड़ा सा प्रेस करते ही अटैच हो जाती है। अभी दोस्तों इंडियन मार्केट में ये प्रोडक्ट आती है 1200 के आसपास, कभी कभार थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। और दोस्तों इसका और भी 3 वेरिएंट आते हैं जो कि है CVGK 10 रेड कलर में, CVGK 09 ब्लू कलर में एंड CVGK 08 मल्टी कलर में और इन तीनों में ही सिंगल कलर इफेक्ट मिल जाती है। अभी दोस्तों मेरा अगर ओपिनियन देखा जाए तो सीधा साधा जवाब है भैया कीबोर्ड तो टॉप नॉच क्वालिटी का है, मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। और अगर आप RGB इफेक्ट को प्रेफरेंस देते हो तो आंख बंद करके ले सकते हो क्योंकि इस प्राइस रेंज के अंदर इतनी सारी अच्छी इफ़ेक्ट मेरे हिसाब से और किसी भी कीबोर्ड में नहीं मिलेगी। मगर आपका प्रेफरेंस अगर टाइपिंग, मल्टीटास्किंग, टैक्टाइल फील और की साउंड के ऊपर है तो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि इस प्राइस कैटेगरी में और भी बहुत सारे मैकेनिकल कीबोर्ड आते हैं, आप उसके साथ जा सकते हो। तो आप अगर इस प्रोडक्ट को लेना चाहते हो तो मैं बिल्कुल रिकमेंड करता हूँ आप आपका प्रेफरेंस को ध्यान रखते हुए प्रोडक्ट को चेकआउट कर लेना और बेस्ट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मेंशन है, गो एंड चेक इट आउट। तो गाइस कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो अगर अच्छी लगी तो गिव इट ए थम्स अप, डू शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल, ऑल्सो प्रेस द बेल नोटिफिकेशन। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कोई नई प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।